अगर आप भी कुछ इस तरह गर्दन चटकाते हो तो भैया आज से ही बंद कर दो, वरना बहुत बुरी मौत मरोगे। क्योंकि जब आप अपनी गर्दन चटकाते हो तो हो सकता है कि आपकी वर्टिब्रल धमनी को नुकसान पहुंच जाए, जिससे सूजन हो सकती है, जिसके बाद रक्त प्रवाह बाधित हो सकता है, जो आपके सेरिबेलम के एक हिस्से को नष्ट कर देगा। इससे स्ट्रोक और सीधे ऊपर की टिकट कर सकती है। एक बार माइकल पोल नाम का व्यक्ति चर्च से बाहर निकलते वक्त अपनी गर्दन चटकाता है और फिर उसे अचानक पसीना आने लगता है और फिर पीला पड़ने लगता है। जब तक वो डॉक्टर के पास जाता है उससे पहले वो कोमा में पहुंच गया और एट द एंड उसकी मौत हो गई।